तो क्या आप जानते हैं कि सैतामा के यूनिवर्स में यानी कि वन पंच मैन में ऐसा कौन सा कैरेक्टर है जो कि सैतामा के बाद सबसे पावरफुल माना जाता है? तो ये कैरेक्टर कोई और नहीं बल्कि टोर्नेडो द टेरर है। इसके पास हमें टेलेकिनेसिस की पावर देखने को मिली थी और इसकी जो ये पावर है वो कोई नॉर्मल टेलेकिनेसिस वाली पावर नहीं है कि एक हाथ का यूज करके ये किसी भी चीज को नॉर्मली मूव करा सके, बल्कि गाइस इसकी पावर लेवल इतनी ज्यादा है कि अपनी पावर का यूज करके पूरी की पूरी सिटी को एक साथ उठा सकती है, उसे काफी दूर फेंक सकती है। और इसका पोटेंशियल इतना ज्यादा है कि वन पंच मैन की सीरीज में सैतामा के बाद यही सबसे पावरफुल कैरेक्टर मानी जाती है।